2 हफ्तों से लगातार खांसी, इसे इग्नोर करना खतरनाक हो सकता है। ये सिर्फ खांसी नहीं, टीबी का संकेत भी हो सकता है। टीबी एक संक्रामक बीमारी है जो हवा के जरिए तेजी से फैलती है। बचाव के लिए इन बातों पर ध्यान दें। इम्यूनिटी मजबूत रखें, खुले में न थूकें, साफ सफाई और वेंटिलेशन बनाए रखें, खांसते या छींकते समय मुंह ढकें। अगर ये लक्षण नजर आए तो सतर्क हो जाएं। खांसी आना, वजन कम होना, बुखार और रात को पसीना आना, ये टेस्ट तुरंत कराएं। स्पुटम टेस्ट, सीबी नैट, रैपिड टीबी टेस्ट, चेस्ट एक्सरे, ब्लड टेस्ट, IGRA, CBC। टीबी से डरे नहीं, लक्षणों को समझें, समय पर टेस्ट कराएं और सुरक्षित रहें। आज ही कॉल करें पालीवाल डायग्नोस्टिक्स प्राइवेट लिमिटेड 6390335500।